ओम, मैं हूँ डॉक्टर कर्ण योगाचार्य पटना से। आज का विषय है खांसी। जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो सब्सक्राइब करें, एक लाइक ज़रूर करें, इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। जनहित में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अभी वायरल इन्फेक्शन के कारण, वायरल फीवर के कारण या कोई भी वायरल चीज़ होने के कारण या समय बड़े परिवर्तन होने के कारण खांसी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। उसके लिए 3 पॉइंट्स हैं। वो 3 पॉइंट्स पर आप एक्यूप्रेशर पॉइंट बांधें तो आपको इसमें बहुत आराम आएगा। तो ये पहला पॉइंट है। ये देखिए, ये कटा हुआ जो भाग है, कटा हुआ भाग उसके जस्ट नीचे SP5 इसका नाम है। ये बीचों बीच में है, कटा हुआ भाग के जस्ट नीचे। और ये आपका उभरा हुआ जो हाथ है उसके जस्ट इधर, ये यहाँ पे एक रेखा गई है, उसके यहाँ पे ये पॉइंट का नाम है CV22। और आपका यहाँ पे इसके और यहाँ पे इसके बीच में ये, इसका नाम है CV17। तो आपको पहला ये वाले पॉइंट्स पे आपको लगाना है मेथी दाना। इस तरह का पेपर टैप ले लीजिएगा, इसमें मेथी दाना ऐसे चिपका लीजिएगा और उसको इस पॉइंट के बीचों बीच लगाकर, ऐसे लगा के चिपका के इसको बांध लीजिएगा। आपको फर्स्ट डे से ही आराम आने लगेगा। कितने लोग को, और यहाँ पे आपको गेहूं का दाना लगाना है। कफ होगा तो कफ निकल जाएगा, और कफ के कारण खांसी होगा तो कफ भी ठीक हो जाएगा और खांसी भी ठीक हो जाएगा। और आपको CV22 पे भी गेहूं का दाना ही लगाना है। ये दोनों पॉइंट पे गेहूं का दाना लगाइएगा और यहाँ पे मेथी का दाना लगाइएगा, बिल्कुल खांसी ठीक हो जाएगा। और दोनों हाथ में सेम पॉइंट पे लगाना है, ठीक है, इसके बीचों बीच, ठीक है। और उज्जाई प्राणायाम कीजिएगा, जिसमें कि गले को सिकुड़ते हुए फिर थोड़ा सा गले को होल्ड कर लीजिएगा और दाएं नाक को दबाकर बाएं नासिका से श्वास को छोड़ दीजिएगा। यह प्रकरण 5 बार कीजिएगा, इसी से ठीक हो जाएगा। अगर आप मेरा ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं, मेरे आते हुए इस नंबर पर कॉल कीजिए। और सभी को ओम। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।